असलालेकूम फ्रेंड्स वेलकम बैक टू माई चैनल कुट विथ लीबा एजाज तो आज हम बनाने वाले हैं विंटर स्पेशल पालक गोश्ट की रेसिपी तो चलिए शुरू करते हैं बनाना हमने हाफ के जी पालक लिया है और थोड़े से धनिया के पत्ते लिये हैं हमने एक बरतन में पानी गरम होने रखा है अब उसमें थोड़े सा शकर एड़ करेंगे अब हम पानी में पालक को एड़ करेंगे अधनिया के पत्ते भी एड़ करना है इसी में और 20 से 30 सेकंड के लिए हम इसे पकाएंगे अब हम फ्लेम को आफ कर देंगे अब हम इस पर पानी डालेंगे अब हम मिक्सी में इसे क्रश कर लेंगे अब हम प्रेशर फुकर में मस्टर ओयल एड़ करेंगे अब हम ओयल में एक तेज पत्ता दो दालचीनी का टुकड़ा एक खरी लाइची दो लॉंग वन टीजपून जीरा और दो से तीम काली मिर्शे एड़ करेंगे दो मीडियम साइज हमने कट कर ली थी है वह एड़ करेंगे अब हम इसे ब्राउन करेंगे अनियन को हमारी अनियन ब्राउन हो चुकी है अब हम इसमें 750 ग्राब मटन एट करेंगे प्राउन करेंगे अब हम थ्री दूपर करकर एड़ करेंगे अब हम थ्री दूपर कट करकर एड़ करेंगे जिंजर गर्लिक पेस्टो अएट करेंगे जी अटर जहा पॉदर, बमेट दॉटूर, फ्राय करेंगे जिंजर गर्लिक के साथ 1 टीइस्पून zeera पाउडर, 1 टीइस्पून गरम मसाला पाउडर 1 तीइस्पून पाउडर हाफ टीजपून टरेमन कॉरिंडर और एड़ करेंगे अब हम इसमें सॉल्ट एड़ करेंगे अब हम टू मीडियम साइज की टोमैटो एड़ करेंगे जो हमने चॉप कर लिया था 4 तो 5 ग्रीण चली आप कैंट आप अब हम इसे पकाएंगे जब तक कि इसका पानी ड्राय ना हो जाए हुमारा पानी ड्राय हो चुका है मसाला भी बूच चुका है अब हम इसके पानी आट करेंगे अब हम इसे प्रेशर पूप करेंगे तीन सीपी आने तर अब हम फ्लेम को आफ कर देंगे अब हम इसे ओपन करके चेक करेंगे अब तो आफ तो अब हम इसे प्कने देंगे आइ फ्लेम पर अब हम इसमें दखिए अब हम इसमें प्रूट में टोमेड़ों भी यूज़ किया है अब हम इसमें वन टीस्पून कसूरी मेथी आट करेंगे और इसमें तक कि दही का पानी नहीं हो चुका है अब हम इसमें पालग का पेस्ट आट करेंगे करेंगे कि अब हम इसमें कॉड़न टीस्पून गरम मसाला इनाइची का पाउडर जाइफल जावीत्री का पाउडर एट करेंगे दोहरी मिर्चे अब करेंगे अब हम फ्लेम को आफ करके वास पिनिट बाद हम इसे सर्फ करेंगे पाच मिनिट हो चुका है अब हम इसे सर्फ करेंगे रूट राए करें माशाला हमारा पाला गोश्ट बंकर रेडी है अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब तो मैं चैनल कुप वित लीबा एजाज अलाह फीज, ठैक यू फो ओची झाल झाल झाल